दोस्तों ये जो आप देख पा रहे हैं ये हीरो होंडा बाइक की कनेक्टिंग शाफ्ट की रोड है। कनेक्टिंग शाफ्ट रोड कटे होने के कारण बाइक टन टन का साउंड करने लगती है। इस कंडीशन में इस रोड को हमें चेंज करना होता है और इसके अंदर की साइड के बैरिंग को हमें चेंज करना होगा। तो चलिए इसे चेंज करने का तरीका हम आपको बताते हैं। देखिए, चेंज करने के लिए पहले क्रैंक शाफ्ट की हमें क्लीनिंग करनी होती है और इसके दोनों साइड के बैरिंगों को हमें चेंज कराना होता है। देखिए, न्यू बैरिंगों को हमने चेंज किया है। इसके बाद ये इसकी कनेक्टिंग शाफ्ट की रोड है। कनेक्ट शाफ्ट की रोड के अगर प्राइस की हम बात करें तो 600 रुपये तक आपको ये मिल सकती है। तो चलिए इसे एडजस्ट करने का तरीका हम आपको बताते हैं। ये देखिए, ये इसकी न्यू कनेक्टिंग शाफ्ट रोड है। रोड के अंदर की साइड बैरिंग और बुश दोनों चीज़ दिए होते हैं। सभी चीज़ों की फिटिंग हमें क्रैंक शाफ्ट के अंदर की साइड करनी होगी। तो चलिए इसे एडजस्ट करके हम आपको दिखाते हैं। ये देखिए, यहाँ पर पहले इसके बुश को हमें एडजस्ट करना होगा और इसके बाद आगे की फिटिंग हम आपको बताते हैं। ये देखिए दोस्तों, बुश की जो फिटिंग है वो काफ़ी अच्छी तरीके से आ चुकी है। इसके बाद इसके अंदर की साइड इसके बैरिंग को हमें एडजस्ट करना होगा। ये देखिए, बैरिंग की फिटिंग यहाँ पर आ चुकी है। इसके बाद इसकी रोड को हमें इसके बैरिंग के ऊपर की साइड एडजस्ट करना होता है। ये देखिए, रोड की जो फिटिंग है वो काफ़ी अच्छी तरीके से आ चुकी है और क्रैंक इसकी काफ़ी अच्छी तरीके से वर्क कर रही है। इसके बाद इसके ऊपर की साइड इसके दूसरी साइड के पार्ट को हमें एडजस्ट करना होगा। तो चलिए इसे एडजस्ट करके हम आपको दिखाते हैं। देखिए, इसके बाद इसके बुश की हमें फिटिंग करनी होगी। ये देखिए दोस्तों, बुश की जो फिटिंग है वो काफ़ी अच्छी तरीके से आ चुकी है और क्रैंक शाफ्ट इसकी काफ़ी अच्छी तरीके से वर्क कर रही है। इसके बाद